मैं हूं अली अब्बास। तेज रफ्तार न्यूज में आपका स्वागत है। आइए नजर डालते हैं आज की कुछ ताजा खबरों पे। Hope that the audience globally, worldwide and all of India gives this film Bhoot the Haunted Ship all the love so we can do Bhoot 2 and something else along with that. I'm going to actually show you the trailer which we're all very excited and chuffed about. The film releases on the 21st of February and this is our first look and then we'll chat lots later. Thank you. Especially this year, we've had a great run with them, with Kesari and Good News. And we hope that that great run and that solid run continues in 2020 as well. Please welcome the CEO of Zee Studios, Shahid Patel. Shashank, as I said, has mentored lots of young filmmakers and continuing the ethos and tradition of Dharma Productions of launching new directorial talent every year. Bhanu has tirelessly worked with him through the making of this film and even before that on Shashank's film experiences. I think it takes a lot for a director to play it forward and pay it forward. So please welcome Shashank Khetan. And now to our very hardworking and solid, sincere debut director who walked in saying that he only wants to ever make horror films, which scared the daylights out of me because that's the one genre I don't watch at all. And I even when I saw Bhoot, I saw it with my hands covered, so I don't know how much of the film I've really seen. Please welcome the debut director of Bhoot, Bhanu Pratap Singh. A good horror film needs a solid screenplay, but a good horror film also needs to be anchored, pun intended, by a solid lead artist. And we are very grateful that Vicky Kaushal is that leading artist. Please welcome Vicky Kaushal on stage. All right, ladies and gentlemen, thank you so much again for being with us. This is our core team. This is our core team. Before I actually call on to questions, there's one important person I'd like to share the stage with. This is Sumin Mishra, who actually heads our project development. परी में अनुष्का शर्मा ने डेयर किया कि उन्होंने लीड रोल किया. थ्री बहुत अच्छी हिट हुई. क्या आपको ऐसा लगता है कि पहले जो ए लिस्ट के जो आर्टिस्ट होते थे वो नहीं आते थे सुपरनैचुरल सब्जेक्ट में, लेकिन अब ये बहुत अच्छे से फ्रंट में आ रहे हैं, तो क्या इसका कारण ये है कि जो बड़े प्रोडक्शन हाउस हैं वो इस सब्जेक्ट को, इस तरह के जॉनर को सपोर्ट कर रहे हैं? आई थिंक ये ऐसा जॉनर है मैम, जैसे आप जानते हो कि वर्ल्ड वाइड ये बहुत पॉपुलर जॉनर है. इट्स वेरी ऑडियंस फ्रेंडली. आप सब हमने सब देखा होगा द कंज्यूरिंग सीरीज एंड वेरियस अदर आइकॉनिक हॉरर फिल्म्स. बहुत ही पॉपुलर जॉनर है, सिर्फ हमारे इंडियन सिनेमा में बहुत कम बनता है. एक किस्म का टेम्पलेट हॉरर फिल्म बन चुका है मच बिफोर द 80s, इवन बिफोर दैट 90s में, इन द 2000s बहुत सारे ऐसे हॉरर एक्सपीरियंसेस रहे हैं. बट आई हैव टू से, एंड आई एम नॉट सेइंग इट बिकॉज इट्स आवर फिल्म, कि हमारी जो फिल्म है वो प्योर हॉरर है. इसमें हमने ना गानों का सहारा लिया है, जो एक फिल्म में एक छोटा सा मोंटाज गाना है, बट देयर इज नो, वी आर नॉट प्रमोटिंग सॉन्ग्स. इसमें ऐसे कोई टिटिलेशन वाली बात नहीं है. इट्स अ सॉलिड स्टोरी टेलिंग ऑफ अ हॉरर फिल्म. तो मेरे हिसाब से दिस इज अ फर्स्ट ऑफ इट्स काइंड. And I hope and I'm grateful that Vicky Kaushal helmed the film with us, because it gives us a lot of confidence that aisi filmein ban sakti hain, hum isi franchise ko aage le jana chahte hain. And I just think it empowers us when we have strong technicians and strong artists who actually contribute along with us to a genre. Aisa genre jo zyada hame zyada dikhne to nahi hota. Hi Karan, you're right. This side. My question is for you and Vicky. So my question is कि पहली बार धर्मा एक horror film में हाथ आजमाने जा रहा है, तो क्या off screen कभी कोई ऐसा हादसा हुआ है कि आपको डर लगा हो? Vicky, ये सवाल का जवाब तो देना चाहते हो, क्योंकि वो बहुत मुझ पर हंस रहे थे ये trailer देखते हुए. So you have something to say about horror stories? मैं करण से कह रहा था, when the trailer was being played, so out of everyone else, Karan must be the one person who's seen the trailer the most. एंड यहाँ अभी तक कुछ म्यूजिक भी नहीं आया था, वो भूत आया भी नहीं था, और यहाँ ऑलरेडी रिएक्शन मिलने शुरू हो गए थे. तो मैंने कहा आप बहुत गलत ऑडियंस हो एक हॉरर फिल्म के लिए, कि डायरेक्टर इन एनी केस सोचेगा कि ये तो बहुत अच्छी पिक्चर बना ली मैंने. सो बट यहाँ पे आई वुड लाइक टू क्लैरिफाई, मी, करण एंड शशांक, ऑल थ्री ऑफ अस आर वेरी स्केर्ड ऑफ हॉरर फिल्म्स. वेरी वेरी स्केर्ड ऑफ हॉरर फिल्म्स. ही इज द ओनली गाय हु इज वेरी वेरी एंथुसियास्टिक
and that's how it should be. तो हम safe antipathy के director at least है कि वो horror film में देखते हैं और horror film में वो पसंद करते हैं. पर क्या आपके साथ कोई ऐसा हादसा हुआ है off screen? हादसा अब वो horror का तो मुझे पता नहीं. हाँ छोटे मोटे मतलब ऐसे हो जाता था कि सीढ़ी गिर गई तो हमें बड़ा मजा आता था कि शायद भूत है सेट पे ये बोलना या दरवाजा सिर पे गिर गया तो ऐसा लगता था. तो एक्सीडेंट भी हुए पर ऐसा कुछ नहीं कि horror कुछ हुआ हो. बट और हम बहुत एक्चुअली इक्विप्ड है ऑलरेडी. हम बहुत स्ट्रांग है क्योंकि हमारी इंडस्ट्री में जीते जाते बहुत सारे भूत भी हैं तो भूत से डर नहीं लगता. इतने सारे रोल्स और वेरिएशन करने के बाद जस्ट स्टार्टअप ऑफ योर करियर, सो ऐसा कौन सा रोल है जो आपका ड्रीम जॉब होने वाला है? लाइक तक में भी आप नजर आने वाले हैं, एक पीरियड ड्रामा फिल्म है, लेकिन अब कौन से रोल में विच इज योर ड्रीम रोल? मेरा एक्चुअली दिस लाइनअप काफ़ी ड्रीम्स पूरे हुए हैं. हॉरर मैंने कभी सोचा नहीं था मैं कर पाऊंगा और मैं करना चाहूँगा, बट व्हेन आई रेड द स्क्रिप्ट आई रियली फेल इन लव बिकॉज मुझे सच में बहुत डर लगा ऑन अ स्क्रिप्ट लेवल होनी पढ़कर ही. तो मुझे लगा ये ऑडियो विजुअल में जब कन्वर्ट होगा तो बहुत ज़्यादा वो एक्सपीरियंस अच्छा होगा. सो आई जस्ट जंप्ड इनटू इट. बट यस अगेन फॉर तक इट वॉज ऑलवेज अ ड्रीम टू यू नो प्ले अ हिस्टोरिकल फिगर एंड अ कैरेक्टर बी अ पार्ट ऑफ अ फिल्म विच इज उस दौर में है जो हमने देखा नहीं है और वो फिल्म के जरिए हम ऑडियंस तक पहुंचा सके. सो वेरी एक्साइटेड फॉर दैट. हेलो हेलो, मेरा नाम आरती सेक्सन है. सो इवन आई वाज राइटिंग अ रोमांटिक कॉमेडी और मैं शशांक के पास गया कि मैंने क्या आइडिया लिखा है ये बहुत अच्छा है. तो शशांक ने सुना और दो घंटे बाद मुझे फोन किया कि नहीं काम करेगा और कुछ नया आइडिया है. ऐसा नहीं हुआ था, इन्होंने आइडिया लाके दिया कि उन्होंने जो फिल्म पिच की थी वो एग्जैक्टली हम्प्टी शर्मा की कॉपी थी. तो मैंने बोला यार मैंने कम से कम DDLJ की कॉपी बनाई, तुम कम से कम कोई आइकॉनिक फिल्म की तो कॉपी बनाओ. एंड देन एंड या एंड देन प्लीज कर. तो मैंने इसका एक आइडिया लेके गया. मैंने कहा देख ऐसे ऐसे है शिप पे मेरा एक आइडिया है, ऐसा एक इंसिडेंट हुआ था और मेरे को लगता है इसमें पूरी एक फिल्म है और एक हॉरर फिल्म है. सो पर मुझे लगता नहीं कि धर्मा प्रोड्यूस करेगा. कहता क्यों नहीं, कहता करते हैं ना तू लिख, धर्मा को शॉक करते हैं, ऐसी स्क्रिप्ट लेके जाएंगे वो कहेंगे पागल हो गए हो और फिर जब वो स्क्रिप्ट पढ़ेंगे तो देखते हैं क्या होता है. सो आई थिंक इन अ लॉट ऑफ वेज शशांक हैज इंस्पायर्ड मी एंड इट वाज द मेन रीजन दैट आई गॉट ऑन टू द पेपर एंड स्टार्टेड राइटिंग दैट फिल्म एंड फिनिश्ड राइटिंग एंड वी पिच्ड इट टू करण. एंड I have no booth moment personally, but I remember हम शूट कर रहे थे कुछ कुछ होता के लिए. वी वर शूटिंग इन स्कॉटलैंड और उस स्कॉटलैंड की सड़कों पर और जंगल्स में और ये लॉकनेस मॉन्स्टर की बहुत चर्चा होती है कि देयर इज अ लॉकनेस मॉन्स्टर इन दैट एरिया टेरिटरी. तो मैं एक्चुअली सो रहा था, हम एक इन में रह रहे थे और दो दिन बाद हम टाइटल सॉन्ग शूट करने वाले थे कुछ कुछ होता है. बट फारा खान मेरे साथ थी रेकी पे. तो हम देखते हैं अब सूप वूप सैलड वैलड खा के बड़ा हेल्दी स्टाइल हम बेडरूम चले गए सोना जल्दी उठना था. तो कुछ करीबन 10 या 11 बजे ढाक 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 के दरवाजे पे कोई बैंग करा था. तो लिटरली आई गॉट अप विद अ स्टार्टल एंड आई वेंट टू द डोर. इट वाज फारा खान जो कोई मिकी माउस पजामा सूट में पहने हुए व्हिच वाज वेरी क्यूट एंड माइल्डली स्केरी एज़ वेल. बट शी सेड के आई स्वेयर मेरे कमरे में कोई भूत है. आई फेल्ट द प्रेशर ऑफ समथिंग ऑन मी. And I was like, what are you saying? So she's saying, I'm telling you, I cannot sleep in that room. I have to share the room with you. So that's why she slept and she was afraid right through that night. She kept looking left, right, ke koi hai. And she got me a little worried. Main aise theek tha, lekin uska khauf dekh ke main zyada dar gaya. So that's the only close to ghost story that has happened in my life. Hi, mera naam Ravi Gupta hai from Filmic Fever. My question is to Vicky and Apurva. In front of you, in camera room. ओडी में हमने अलग माइंडसेट देखा, ये टोटली एक अलग जॉनरा है. यहाँ पे आपने किस तरह का प्रिपरेशन को ध्यान में रखते हुए यू नो इनएक्ट किया है पूरा किरदार? यहाँ पे एक्चुअली मेरे लिए बहुत बड़ा लर्निंग एक्सपीरियंस था हॉरर जॉनर बिकॉज देयर वर सम थिंग्स व्हिच आई वाज नॉट प्रिपेयर्ड फॉर एज एन एक्टर. जैसे हर बाकी अगर कोई कॉमेडी करें या ड्रामा करें कोई इमोशनल सीन करें सो बिटवीन एक्टर्स यू कैन लीव इट टू द मोमेंट ऑल्सो. कि आप एक हद तक रिहर्स करते हो एंड देन यू सी कि उस मोमेंट पे क्या फील आएगा एंड देन यू लीव इट टू द मोमेंट ऑल्सो. यू सरेंडर इट टू द मोमेंट एंड देन यू क्रिएट समथिंग कि उस मोमेंट पे कुछ आ गया है वो शायद अगले टेक में भी ना आए. बट हॉरर एक जॉनर ऐसा है जहाँ पे अब जब आपने ट्रेलर देख लिया है तो यहाँ पे मुझे सब कुछ जानना पड़ रहा था कि अच्छा मुझे पता है कि अगर मैं चलूंगा तो 5 कदम बाद दरवाजा खुलेगा अपने आप. तो ये मुझे पहले से बताया गया है तो मुझे पता है कि ये होगा और उसका रिएक्शन मुझे देना. आई कांट लीव एनीथिंग टू द मोमेंट. सो ये काफी टेक्निकल और यू नो
बड़ा डिटेल सा हो जाता है, बहुत ट्रिकी सा हो जाता है स्पेस, जो मैं पहले मैं एक्सपोज नहीं था उसके लिए. जैसे जो कई बार होता है कि कुछ कुछ चीज़ें आप पोस्ट में क्रिएट करते हैं, तो इस बार पहली बार था जब मैं डायरेक्टर से पूछ रहा था यार कि तुम बैकग्राउंड कैसा सोच रहे हो, बैकग्राउंड म्यूजिक कैसा सोच रहे हो, बिकॉज कई बार वो भी हो सकता है कि आप एक रिएक्शन दो और म्यूजिक आ रहा है तो आपका रिएक्शन चल जाएगा, शायद वो अगर साइलेंस में खेल रहा है तो आपका कुछ ज़्यादा ही सटल लगेगा और ऑडियंस तक वो रिएक्शन पहुंचे ही ना. तो ये सब टेक्निकल चीज़ें काफ़ी पता करने वाली थी, जो मेरे लिए बहुत नया ग्रामर था एज अ जॉनर. सो फॉर मी इट वॉज क्वाइट अ लर्निंग एक्सपीरियंस टू बी अ पार्ट ऑफ दिस फिल्म. सो आई हैड अ ग्रेट एंकर इन दैट सेंस इन भानु, बिकॉज ही इज सो वेल वर्स्ड विद द वर्ल्ड ऑफ हॉरर जॉनर. उन्होंने इतनी पिक्चरें देखी हैं एंड ही इज रिटन सो मेनी ड्राफ्ट्स ऑफ दिस फिल्म इटसेल्फ. सो ही न्यू वॉट ही वॉन्टेड, ही न्यू हाउ दिस फिल्म इज गोना प्ले आउट टू द वेरी एंड. सो दैट रियली हेल्प्ड मी. दूसरा सवाल मेरा सर अपूर्व सर से है. इंडियन सिनेमा की अगर बात की जाती है और हॉरर जॉनर की बात आती है तो यू नो हम देखते हैं कि काफ़ी कम उस पर अटेंशन दिया जाता है प्रोड्यूसर्स के द्वारा, हम ज़्यादातर देखते हैं. लेकिन अब क्योंकि आप यू नो आप आ चुके हैं बैनर के तले, आपकी फिल्म बन रही है, तो क्या कहेंगे, किस तरह की उम्मीद रख रहे हैं आप इंडियन ऑडियंस से? और ट्रेलर तो बहुत ही शानदार लग रहा है, क्या हम इसके नेक्स्ट फ्रेंचाइज भी देख सकते हैं आने वाले वक्त में? Transition year for us, you know, because from all about loving the family is now all about scaring the family. Of course, we are very thankful to Bhanu, and I think, like you rightly said, for a horror film, you need a director with a lot of technical expertise who understands the genre very well, and it's not an easy genre to do. World over, it's very successful. It's extremely underdeveloped in India because it's a very special genre. And like Vicky said, you need great actors and a lot of technical knowledge. So. We are hoping that this one does exceptionally well and we are able to scare everyone on the 21st and part 2 and part 3 will follow, scare even more. Hello, my question is from Apoorv ji. Here. First of all, Venture is taking a film of Bhoot. So, that is also Karan Johar, which is famous for romantic films. So, you don't think that you give some romantic films, but scary films, that is also Karan ji. मैम जैसे करण जी ने कहा, हमने थोड़ी फिल्में बनाई जिनके कलेक्शन से हम बहुत डर गए थे. अच्छा. इसलिए आई थिंक नाउ वी आर क्वाइट ब्रेव एंड आई थिंक वी आर रेडी टू फेस एनीथिंग. एंड ट्रूली आई थिंक द स्क्रिप्ट वाज सो फैंटास्टिक. आई मीन व्हाट शशांक एंड भानु एंड सोमिन हैव डन टुगेदर इज रियली इनक्रेडिबल. एंड ट्रूली वी फील लाइक दिस इज गोइंग टू बी क्वाइट स्पेशल. और करण जी से मेरा सवाल है कि 2005 में आपने काल बनाई थी जो कि काफ़ी अच्छी थी और मतलब आज भी याद की जाती है. But ma'am, you're very polite. Thank you so much. Very, very much. Thank you. क्योंकि आप शायद हिंदुस्तान में पहली ऐसी महिला हैं या इंसान हैं जिन्होंने काल की तारीफ की हो. As I have to say that I'm proud of every film that has come out. कुछ चली है, कुछ नहीं चली है. लेकिन I remember कि मैं जब काल में नहीं डरा था तो मैं बहुत डर गया था. तो I think वो इस फिल्म में मेरे साथ बिल्कुल नहीं हुआ, क्योंकि मैंने जब भूत देखी थी अपने एडिटिंग रूम में, जब भानु और शशांक ने मुझे दिखाई थी, तो मैंने आधी मैं अपने पिलो के साथ में गया था और मेरी आंखें में वॉज कवर्ड राइट थ्रू द स्क्रीनिंग. मैं ओवर ड्रामेटिक हूँ जब मैं ऐसी फिल्में देखता हूँ, मैं चिल्लाने लगता हूँ सीट में. सो आई एम द वर्स्ट ऑडियंस एंड पॉसिबली द बेस्ट ऑडियंस फॉर ऑल. नहीं, एक्चुअली मुगले आजम भी स्टार्ट में नहीं चली थी, लेकिन वो बाद में हिट थी. तो जरूरी नहीं है कि कोई फिल्म अगर फ्लॉप है तो मतलब वो खराब है. मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ आपका, लेकिन आप बस छोड़ दो 2005 में जो रह गई बात वो रहने दीजिए. मेरा सवाल ये है कि कहानी मतलब आपकी फिल्म में हमेशा कहानी रहती है. सॉरी आपकी फिल्म में हमेशा कहानी होती है जी. तो ये एक्चुअली इसमें बहुत स्ट्रॉन्ग कहानी है. हाँ, वही मुझे पूछना था. एक्चुअली ये ट्रिगर इसका जो है, इट्स फ्रॉम अ ट्रू इंसिडेंट. हम सब मुंबई वाले हैं, हम सब जानते हैं कि देयर वाज अ शिप दैट केम आउट ऑफ नोवेयर, इट वाज डॉक्ड फॉर अ फ्यू डेज. तो आई थिंक वो ट्रिगर वहीं से था. सो भानु ने एक फिक्शनल एक रियल इंसिडेंट को लेके एक फिक्शनल हॉरर कहानी बुनी है, जिसमें आप लोग ने धर्म को नहीं ऐड किया है. कोई भी धर्म नहीं है इसमें, लाइक कब्र नहीं दिखाई है या चर्च का नहीं है, ऐसा भी कुछ भी नहीं है. ऐसा कहानी में ही हमारा धर्म है और इस फिल्म के और हम धर्मा है. मेरा सवाल भानु जी और शशांक दोनों से, मैं यहाँ हूँ. माना कि ये म्यूजिकल फिल्म नहीं है, लेकिन इसका बैकग्राउंड स्कोर बहुत तगड़ा है, तो क्या उसके बारे में?
सो जितना आप साइलेंस के साथ खेलते हो हॉरर उतना अच्छा होता है. सो इट वॉज अ वेरी टफ प्रोसेस फॉर अस एंड इट टुक अस मोर देन 6-7 मंथ्स टू कंपोज द होल फिल्म कि कहाँ पे हमें साइलेंसेस रखनी है, कहाँ पे हमें बैंक देना है, कहाँ पे हमें क्या करना है. सो एंड ऑल्सो वी वॉन्टेड टू स्टे ट्रू टू द वर्ल्ड ऑफ द शिप. एंड जैसे आप हर हॉरर फिल्मों में देखते हैं कि BGM एक तरीके का सा सुनता है. सो वी ट्राई टू क्रिएट समथिंग वेरी डिफरेंट विच इज ट्रू टू आर शिप. सो इट टुक अस अ लॉन्ग टाइम एंड ऑब्वियसली शशांक वॉज देयर टू हेल्प मी आउट वेन एवर आई नीडेड एंड वॉन्टेड हिम टू कम एंड वेन एवर आई वॉज कन्फ्यूज कि यू नो वॉट डू यू थिंक शशांक यहाँ पे क्या करें कैसे करें वॉट डू यू थिंक. सो आई ऑलवेज लिसन टू हिम एंड हिज फीडबैक एंड देन ट्राई टू इनकॉर्पोरेट वॉट एवर आई कुड इनटू द फिल्म एंड इट्स स्टिल गोइंग ऑन. So we are still trying to create those silences. We are still trying to create whatever we can to make it a very very scary experience. So mein kya wajah thi ki aap film journalism chhod kar Dharma production aapne join kiya aur kaisa lag raha hai? So aapko kuch lena dena nahi hai film se, but since aapne pucha hai, main journalist tha lagbhag ek dashak 10 years. Uske baad boriyat ho gayi thi. So main likh raha tha स्क्रिप्ट लैब्स में था देन आई मूव्ड टू जर्नली एंड देन आई मूव्ड टू धर्मा और इस तरह के जॉनर कर सके जो धर्मा में पहले नहीं हुआ है. होपफुली वर्क्स आउट सो वी कैन डू मोर सच जॉनर्स अदरवाइज विल बी आउट. विकी माय मनी फॉर प्रोडक्शन ऑफिस इन इंडिया. सो डिड यू एट एनी पॉइंट फील लाइक फॉर यू एज अ स्टार फॉर यू एज एन एक्टर दिस फिल्म विल बी टू बी ऑनेस्ट ऑल दीज कॉन्टेम्प्लेशंस आई हैव बिफोर रीडिंग द स्क्रिप्ट. Once I've read the script, then my mind is clear regarding that script. So once I read this script, मुझे था कि हाँ यार ये I felt right. And then I follow my gut. And if I felt right as an audience, because whenever I read a script, I read it as an audience कि यार मैंने 300 रुपए की टिकट ली है, अब मैं पिक्चर देख रहा हूँ, and I read it in one go. And whatever I feel by the end of that reading experience, I follow my gut and I meet the director, I meet the writers, and I sit with them, know their vision, and then I just dive into it. Booth was again one such experience where I just followed my gut. My brain works in that way that, you know, in that calculative way that if it'll be nice for me or if it'll, you know, take me somewhere or not. So mera dimag waise chalta nahi hai. I leave that up to the producers and the directors. My work is to be honest in front of the camera. I focus there and I believe every film has its own destiny. And we always hope and pray for the best to happen with the film that we work on. Yeah. Hello, this is Sakshi from E24. My question is to Karan sir. First of all, nice shoes. Okay, my question to you is ki you recently won Padma Shri. So how did you celebrate and what was your mom's reaction? And did Ekta Kapoor, you and... Your first question, it was a very emotional moment for me when I received the call. I was actually on a recce for Takht. I was in the forest in the middle of Florence somewhere. It was 2 hours out of Florence. We were in this forest. I wasn't getting network. But when I finally managed to receive the call from Delhi and I was told that, you know, I received the Padma Shri, I was in the middle of this forest looking a bit zoned, like what did I just hear, whether I heard it right or not. And I realized I had heard it right. And the first thing I did was call my mom. And of course, my mother and me, we are just complete, like, emotional wrecks in any situation, happy or sad. We cry a lot. It's our thing as a family. We do a lot of crying. So she started crying and then I got very teary speaking to her and it was an emotional phone call. And after that I lost network. So 2 hours after that I connected with everybody else and informed my close friends about what had happened. But yeah, it was a very emotional moment and I was very honored, not just the movie industry names that you mentioned, but to receive this with so many people from so many walks of life. It's the fourth highest civilian honor to receive and I was very overwhelmed by the respect, you know, by just the acknowledgement given to me. And I just wish all the winners all the best from my heart. Hi Karan. This is Ravi Jain from... Karan, Ram Gopal Varma ne Bhoot film banayi thi aur ye title aapne unse liya hai. He was very generous to give this title. I mean, literally, we were all contemplating ki humne discussion zyada ki रामू को फोन करने के पहले कि वो नहीं होगा, नहीं मिलेगा, हमें टाइटल नहीं मिल रही थी. भूत वाज द करेक्ट टाइटल फॉर द फिल्म, हमारे पास नहीं था. बट आई सेड मैक्सिमम आई हियर अ नो, लेट मी कॉल हिम. एंड आई वाज जस्ट ब्लोन बाय हिज जेनरोसिटी. मैंने फोन किया रामू को और बात की एंड ही सेड या टेक इट, व्हाट पेपर वर्क यू नीड लेट मी नो, जस्ट टेक इट, आई एम नॉट मेकिंग अ फिल्म विद द टाइटल, प्लीज टेक इट. इट वाज लाइक इन 2 seconds ही जस्ट गेव मी द टाइटल. एंड मैं इस इंडस्ट्री में 25 साल से हूँ, इस किस्म की जेनरोसिटी मैंने नहीं देखी. मैंने बहुत बार बहुत लोगों को फोन किया है टाइटल्स के लिए, मुझे नहीं मिला है. सब
रखते हैं फॉर द फिल्म, लेकिन रामू वॉज जस्ट वेरी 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 जेनरस. उन्होंने इमीजिएटली कह दिया कि हम टाइटल दे देंगे और आप जो भी पेपर वर्क करना था आप कर लोगे. सो इट वॉज रियली वंडरफुल एंड आई एम वेरी ग्रेटफुल, ऑल ऑफ अस आर वेरी ग्रेटफुल टू. बट मेरा सवाल ये था कि ये टाइटल रखने से पहले आप किस तरह के टाइटल सोच रहे थे, अगर कुछ दो चार टाइटल बता जो दिमाग में घूम रहे थे. आई मीन ये आई थिंक शशांक के भानु बोल गया था, आप बहुत सारे आड़े टेढ़े टाइटल्स थे, काफी टाइटल थे, बट हम सब लॉक किए थे बिफोर भूत हैपेंड. कौन सा था इसके पहले? द हॉन्टेड शिप था, फॉल्स शिप का नाम. हां एक्चुअली व्हेन इट स्टार्टेड हमारा वर्किंग टाइटल था विजडम, लेकिन अभी इट वुड बी वेरी वाइज ऑफ अस नॉट टू कॉल द फिल्म विजडम, तो दैट्स व्हाई वी डिसाइडेड टू कॉल इट अ लॉट मोर ओरिजिनल फिल्म टाइटल लाइक बूट. एक छोटा सा और सवाल था कि नेटफ्लिक्स पे घोस्ट स्टोरीज आने के बाद आपने एक इंटरव्यू दिया था और आपने कहा था कि ये जॉनर मेरे बस का नहीं है, इसके बाद में कोई भूत से रिलेटेड फिल्म डायरेक्ट नहीं करूंगा. व्हाई इज इट सो लाइक यू फील कि आप इस तरह की फिल्म को डायरेक्ट नहीं कर सकते? क्योंकि मैंने कभी लाइफ में नहीं कहा है कि मैं वर्सेटाइल फिल्म मेकर हूं. I am not at all. There are lot of genres मैं कर ही नहीं सकता, मुझे करनी भी नहीं चाहिए. और आई थिंक मैंने कर लिया था बिकॉज देयर इज ऑलवेज एन एक्सपीरियंस यू हैव. और मैंने सोचा कि कहाँ मुझे मौका मिलेगा टू काइंड ऑफ डायरेक्ट, इवन दो शॉर्ट फिल्म एंथोलॉजी का हिस्सा था. आई सेड आई टेक इट अप. मेरी भी हॉरर फिल्म काफी डिज्नी हॉरर टाइप थी, ऐसा नहीं था कि मुझे भी स्केरी. बट मैंने इसीलिए कहा है बिकॉज आई रियली फील इट कि मैं इसके बाद कभी डायरेक्ट नहीं करने वाला, क्योंकि आई एम नॉट कंफर्टेबल, आई एम नॉट इक्विप्ड, आई एम नॉट टैलेंटेड इनफ टू पुल ऑफ हॉरर. मुझे होता ही नहीं है, तो मैं क्यों करूं सो दैट आई कैन शो माय लिमिटेशंस आउट देयर फॉर द वर्ल्ड टू सी. आई एम वेरी हैप्पी कि मैंने भूत को प्रोड्यूस किया है, मैं भूत 2 बनाऊंगा, भूत 3 बनाऊंगा, भूत टिल 10, टिल माय चिल्ड्रन गो टू कॉलेज एंड आई वांट टू कीप मेकिंग भूत. बट I don't necessarily have to direct it at all. I'm glad we have somebody within the company who actually has that expertise to kind of handle the genre. I believe कि हॉन्टेड कोई आपने रेफरेंस लिए, क्या क्या रेफरेंस लिया आपने इसके इस रोल को? नहीं नहीं, मैं कोई एक्चुअल हॉन्टेड जगह पे जाता तो मैं शूट पे नहीं आ पाता. मैं शूट पे आता था, डायरेक्टर जो मुझसे कहते थे मैं वो करता था, फॉलो करता था इनकी विजन को, क्योंकि मैं समझ गया था इन द इनिशियल डिस्कशन दैट ही इज गॉट मच मोर एक्सपीरियंस एंड द आई टू डिटेल फॉर दिस जॉनर. तो मैं इन्हीं को फॉलो कर रहा था. इट्स नॉट अ कैरेक्टर वे यू हैव टू लर्न अ स्पेसिफिक डायलेक्ट या कुछ कल्चरली नया है, उस तरीके की तैयारी नहीं थी. बट इट वॉज जस्ट अंडरस्टैंडिंग द ग्रामर ऑफ दिस जॉनर एंड जस्ट फॉलोइंग द विजन ऑफ द डायरेक्टर एंड एवरी डे सेट पे आओ, काम करो, घर जाओ. ये थी अच्छी एक्टिंग करो बस. और ये हुआ था कि रिएक्शन अच्छे रिएक्शन दो, रिएक्शन से मत डराओ एंड सिंपल एक्टिंग करो, कीप इट सिंपल, बाकी लेट द स्टोरी you know come across to the audience. We have just time for 2 questions more, ma'am. Yeah. Vicky, hamesha dharma production ke sath jo bhi actor karta hai ya Karan Johar ke sath, unke real life mein link up kafi aati hai, so aapke aur aapko kiske sath Karan ne fix karaya? Excuse me ma'am, I just mujhe aapne shaadi.com kab se banaya hai? Main acha bhala nirmata nirdeshak bahut sari cheeze hu, main matchmaker nahi hu, मैं लोगों के पर्सनल लाइफ के अंदर नहीं घुसता. आपने मैं मिला ना, मैं आपने देखा नहीं मैं किससे मिला? पीछे थी जो दीवार पे, इतना ओबीडिएंट था मैं, उनके सामने खड़ा था, बिल्कुल नहीं हिल रहा था. आप इस ट्रेलर को बार बार देखो और उससे सवाल मत किया. हेलो एवरीवन, sensitivities to religions across the world will always be on point. That's something I believe as a human being, as a citizen of this great country, and generally as a world citizen. Sensitivities to everyone and everything is something we take very deep care of. Also on Takht is not a story I wrote, history wrote that story. I'm only telling it. Thank you so much. It was kind of fun coming to the office to discuss Ghazi, and that hits more for everyone. And I really feel amazing. I mean, like, the journey that I've had, knock doors, auditions, and then, you know, little projects and ad films and everything. And then to have films coming from this company, and then to be doing those films, it's a big honor for me. And thank you, Karan. I actually want to end by saying something. I remember I was shooting for Bombay Velvet, and after 5 days, I asked about who this lady was with me in the scene. And they said, oh, she's your wife.
So I had no idea that I had a wife at that time, but then I started acting even along with them. The second time I asked this question, I said, who's this actor? I think I've seen him somewhere. And it was a very tiny part of Bombay Velvet, and I was told, he Shyam ji ka beta hai, Vicky Kaushal. And he was with KK Menon, he was his subordinate cop, I think. We didn't have any scene together, but I remember asking, and he was literally an actor not on the radar. He was doing a tiny role, and he was doing it solidly and sincerely. And I feel very proud, actually, of Vicky's journey, especially what happened with Masaan and subsequently every film. I think, you know, a lot of talk goes on about nepotism within our industry and outside of it sometimes as well. But you have to know that I've seen actors like Vicky really climb the ladder with solid sincerity, dedication and talent. And it takes a lot to achieve the kind of success he has with that strong head on his shoulders and always very, very, very humble about his entire journey and never really asking for like any kind of pity on his struggle days. I think he says it very, very casually and wonderfully, and I think that's what makes it special. Thank you, ladies and gentlemen. Thank you. We're very, very happy and excited about our film that releases on the 21st of February. We're very thrilled that, as always, all of you members of the media have always given us a lot of love and support. नमस्कार, मैं हूं अली अब्बास। तेज रफ्तार न्यूज में आपका स्वागत है। आइए नजर डालते हैं आज की कुछ ताजा खबरों पर।